बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जानवर सर्दियों में दूध क्यों कम करता है और दूध बढ़ाने के लिए हमें जानवरों को क्या देना चाहिए। दोस्तों, जब जानवर सर्दियों के मौसम में दूध कम करता है तो उसका वजह ये होता है कि एक तो जानवर को सर्दियों की मौसम में भूख ज़्यादा लगती है और जो प्यास होता है जानवर को बिल्कुल प्यास कम लगता है। तो इसके लिए करना ये है कि अगर आप अपने जानवर को मिसाल के तौर पर 6 किलो अंडा दे रहे हो तो आप अंडे को 7 किलो या 7.5 किलो करें। जितना जानवर आपका खा सकता है उतना आप जानवर को दे दे। यानी आम आम रूटीन से जो है ना, वो अंडा कुछ ज़्यादा खिलाया करे जानवर को, क्योंकि जानवर को भूख लगती है सर्दियों के मौसम में और प्यास नहीं लगती जानवरों को सर्दियों के मौसम में। इसके लिए आप जानवर की जो वंडा होता है इसमें आप नमक खिलाया करें जानवर को। वंडे में नमक मिक्स करके जानवर जब वंडा खाएगा तो उसको नमक की वजह से प्यास लगेगी। नमक की दो फायदे हैं, एक तो जानवर को प्यासा कर देगा, दूसरे जानवर को कैल्शियम भी देगा। जब जानवर प्यासा होगा तो पानी पिएगा। दूध की पैदावार में पानी का बड़ा अहम रोल होता है। पानी जानवर को पीना चाहिए सर्दियों की मौसम में। तो दूध बढ़ाने के लिए अगर आपके पास देसी घी है तो देसी घी गर्म है, वो भी जानवर को प्यासा करता है। अगर देसी घी नहीं है तो कोई भी घी आप इस्तेमाल कर सकते हो। 250 ग्राम घी, 250 ग्राम गुड़, 50 ग्राम मलसी, 20 ग्राम नमक, इन सारी अज्जा को अच्छी तरह मिक्स करके बारीक करके मिक्स करके तीसरे चौथे दिन जानवर को खिलाया करें। 3-4 दिन में जानवर को खिलाया करें। इंशाल्लाह जानवर का दूध बढ़ेगा, कम नहीं होगा। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे और मेरे चैनल की हौसला अफजाई के लिए एक प्यारा सा कमेंट करें।